ये देख सकते हैं भैया लोग हम आ चुके हैं अपने दुकान पे। देख सकते हैं हमारे मिस्त्री जी यहाँ पे क्या कर रहे हैं। देख सकते हैं सिटी 100 बाइक का यहाँ पे रिपेयरिंग कर रहे हैं। और ये देख सकते हैं मैग्नेट खोल के यहाँ पे रिपेयरिंग कर रहे हैं। इसका हेडलाइट बल्ब नहीं बर रहा है, उसको मैग्नेट खोल के ठीक कर रहे हैं, रिपेयरिंग कर रहे हैं। ये देखते हैं इसका हेडलाइट बल्ब खुला हुआ है। ये बल्ब हमारे धन्नो मिस्त्री। इतना सारा बाइक आया है रिपेयरिंग के लिए आज है।